हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज बात करने वाले मेरे CHSL Tier 3 एग्ज़ाम के बारे में। तो आज जैसा कि टीचर सेंटर देख सकते हैं, मेरा नोएडा सेक्टर 62 का IN डिजिटल जोन है। तो यहाँ पे जो कीबोर्ड यूज़ हुआ था वो था लेनोवो का कीबोर्ड। काफ़ी पुराना कीबोर्ड था एंड धूल जमा हुआ था उसके ऊपर एंड हार्ड कीज थे उसके। तो फाइनली अगर मेरे बारे में बात करें तो मैंने मॉक में किए थे 1712 की स्ट्रोक्स एंड मेरा प्रैक्टिस में ही 34-35 का स्पीड था। सो दैट्स वाई मेरे यहाँ पे एक लाइन छूट गया एंड मेरा स्ट्रोक आया 1712। बट आई वॉज प्रीटी श्योर अगर ऐसा ही अगर एग्ज़ाम में आया तो मैं वो कंप्लीट कर लूँगा। बट देन जो एग्ज़ाम में आया था वो थोड़ा इसे टिपिकल था। इसमें मॉक में काफ़ी सिंपल वर्ड थे जिसकी वजह से 1712 मेरा हो गया था एंड जो मॉक था वो थोड़ा टिपिकल था एंड थोड़ा सा डर भी लग रहा था। तो मेरा जो स्ट्रोक्स बना एक्चुअल एग्ज़ाम में वो बना 1657 एंड वहाँ भी मैंने एक लाइन छोड़ ही दिया, कंप्लीट नहीं हो पाया मुझसे। बट जो मैंने किया वो सारा सही है। ज़्यादा से ज़्यादा 4-5-6 मिस्टेक्स होंगे एंड जनरल को 7% का रिलैक्सेशन है। सो लेट्स सी क्या होता है। सो आज के लिए बस इतना ही, मिलता है फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।